चौखट लगाते समय अक्सर हम लोग ये गलती करते हैं, जिस कारण होता क्या है कि ये बाद में यहाँ पे क्रैक आते रहता है। तो चलिए इसका हम सॉल्यूशन आपको बताते हैं। तो जब कभी भी आप चौखट को फिक्स करें तो जहाँ पे 10 से 15 mm से ज़्यादा का गैप हो, वहाँ आपको क्या करना है, इसमें जीरा रोड़ी का मसाला बनाना है आपको, और उसके बाद इधर से ब्लॉक कर देना है। यहाँ से ब्लॉक करने के बाद इस साइड से आपको मसाला भर देना है। अगर जीरा रोड़ी का मसाला भरेंगे तो ये बॉन्ड बना लेता है अच्छी तरीके से। अगर आप इसमें सिर्फ मसाला भरेंगे तो जब भी ये शटर बजेगा तो फिर ये क्रैक हो जाएगा।